तो सस्ता बाजार में आ गया है इंडिया का पुराना ब्रांड कैरियर की एसी 1 टन की एसी मिलने वाली है आपको 25,000 में। क्या प्राइस है इसका मार्केट का? 54,000 है, देखो 54 है। ऑनलाइन तो कुछ 28-29,000 की आती है, आप क्या दे रहे हैं? 31 में आता है, ऑनलाइन में हम दे रहे हैं इसको 25,000 में 1 टन की। वारंटी मिलेगी दादा? 10 कुछ साल की वारंटी मिल जाएगी। लेने के लिए कहाँ पे आना पड़ेगा दादा? पीसीबी वारंटी कल्याण में आना पड़ेगा आपको। ओके, थैंक यू।